पहले आप इंस्टाग्राम की ये रील देखिए, फिर हम इसके फनी कमेंट्स पढ़ेंगे। एकदम लूज रखिए, सांस लीजिए, छोड़िए, लूज। तो चलिए शुरू करते हैं। अरे डॉक्टर साहब, उस मरीज के घर जाने की वीडियो भी तो डाल देते। आपका क्लिनिक कहाँ है? मुझे भी इलाज करवाना है। भाई, लड़की डॉक्टर को देखकर अपने हाथ पैर मत तुदवा लेना। अगर ऐसी डॉक्टर हो तो कौन ठीक होना चाहेगा? मुझे बार बार बुलाओ, क्योंकि मुझे ठीक नहीं होना है। क्या बात है सर, क्या बात है सर।